थोड़ा टेढ़ा वेढ़ा करेंगे तो ये बाहर निकल जाएगा। 1 सेकंड में बाहर निकाल के बताता हूँ। देख लीजिए निकल चुकी है। इसको थोड़ा यहाँ से दबा के, इसको यहाँ से थोड़ा दबा के ऐसे पुश किया तो ये ऐसे निकल गई। आपको ऐसे पुश करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर थोड़ा क्लीनिंग कर लेना है और नवी ऑयल सेल लगा देनी है। मैं आपको नवी ऑयल सेल लगा के दिखाऊंगा। तो थोड़ा लग गया, इग्नोर करो उसको। तो मैं ऑयल सेल लेके आता हूँ। उसके बाद मैं आपको यहाँ ऑयल सेल नमस्कार, जय श्री राम दोस्तों। एक नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि अगर आपकी गाड़ी में भी अगर ऐसा ऑयल लीक होता है साइड से, देख लीजिए, ठीक है, या ऐसा बाहर निकलता है, तो आप भी सोच रहे होंगे कि ऑयल कहाँ से निकलता है। तो बेसिकली होता ये है कि यहाँ पे 2 ऑयल सील होती हैं। एक यहाँ पे होती है, ठीक है, इसके अंदर यहाँ पे इसको खोलने के बाद, और एक ये वाली होती है, ठीक है। तो आपको ऑयल से ही पता चल जाएगा, ऑयल जहाँ से निकल रहा होगा, वो अच्छी तरह देखेंगे तो आपको क्लियरली पता चल जाएगा। देख जैसे कि ऐसे यहाँ से एकदम क्लियर है। देखिए मैंने साफ़ नहीं किया, ये साफ था, ठीक है, ये हिस्सा साफ है। फिर ये ऑयल सील के यहाँ से देखो, यहाँ से देखो, ये आपको ये सब दिक्कत देख के पता चल जाएगा कि ऑयल यहाँ से निकल रहा है। तो ये ऑयल निकलने का कारण क्या होता है कि ये ऑयल सील होती है, ख़राब हो चुकी होती है, तो इस वजह से ऑयल निकलता है। और ऑयल जब निकलता है तो देख लीजिए ये सब सॉफ्ट रिंग पे आ जाता है और थोड़ा बहुत इस पे आ जाता है, ये अपने ये बेल्ट पे, ठीक है। जिससे देखिए ऑयल में हो रखा है भी थोड़ा बहुत। तो जिससे क्या होता है कि गाड़ी में आवाज़ आती है, चूं चूं की आवाज़ आती है। जैसे आप भगाएंगे तो बेल्ट का स्लिप करता है, तो इसकी वजह से ये वॉइस वगैरह आती है। तो बस ये दिक्कत इसी वजह से रहती है कि आपकी ये ऑयल सील में से ऑयल निकलता है, ठीक है। तो आपको खोलने के लिए, ऑयल सील खोलने के लिए आपको पहले ये बाहर का ये पूरा खोलना पड़ेगा। ये पहले मैंने खोल दिया है, थोड़ा वीडियो लेट बना पाया हमने। और उसके बाद इसके ऊपर यहाँ पे 2 बोल्ट होंगे। देखिए ये से पत्ती जैसी लगी होगी कि 10-10 नंबर के 2 बोल्ट होंगे, ये रहा और एक ये रहा, ये रहा। 2 बोल्ट आप खोलेंगे तो ये अब दिख जाएगा आपको। उसके बाद आपको यहाँ से एक डिसमिस की सहायता से डिसमिस रख के अब थोड़ा टेढ़ा करेंगे तो ये बाहर निकल जाएगी, ठीक है। मैं आपको दिखा दूंगा आपको कैसे करना है। और उसके बाद आपको निकालने के बाद क्लीन करके उसके बाद लगाना है, ठीक है। लगाने के बाद क्लीन कर दीजिएगा, उसके बाद ये सब लगा दीजिए, आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। सबसे पहले मैं आपको ये निकालने का तरीका बताता हूँ, किसको निकालें कैसे। तो मैं आपको तरीका बताता हूँ, ठीक है। आपको डिसमिस लेना है और आपको ये माइनस वाला साइड रख के आपको यहाँ पे कोने में लगा के ऐसे एक सेकंड में दिखता है, इसे कोने में लगा के अच्छी तरह फंसा देना है। उसके बाद आपको थोड़ा धक्का देना, यूँ है ऐसे यूँ करके आप इसे धक्का मारेंगे, थोड़ा टेढ़ा वेढ़ा करेंगे तो ये बाहर निकल जाएगा। 1 सेकंड में बाहर निकाल के बताता हूँ। देख लीजिए निकल चुकी है। इसको थोड़ा यहाँ से दबा के, इसको यहाँ से थोड़ा दबा के ऐसे पुश किया तो ये ऐसे निकल गई। आपको ऐसे पुश करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर थोड़ा क्लीनिंग कर लेना है और नवी ऑयल सेल लगा देनी है। मैं आपको नवी ऑयल सेल लगा के दिखाऊंगा। तो थोड़ा लग गया, इग्नोर करो उसको। तो मैं ऑयल सेल लेके आता हूँ। उसके बाद मैं आपको यहाँ ऑयल सेल लगा के बताऊँगा। पहले यहाँ से क्लीन करेंगे हम लोग, उसके बाद ये ऑयल सेल लगाएंगे, उसके बाद ही मैं आपको बताऊँगा, ठीक है। तो मैं बताऊँगा ऑयल सेल अगर ऐसे लगा देंगे तो ऑयल सेल ख़राब हो जाएगी। उसका तरीका होता है वो ऑयल सेल लगाने का, तो वो मैं आगे आप कंटिन्यू वॉच करते रहिए। और अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कर दें। मैं आगे बताता हूँ आपसे, ठीक है, आगे मिलता हूँ। ये देख लीजिए ये नई वाली रिंग है, ठीक है। और थोड़ा बहुत क्लीन हो गया, बाकी मैं इसे लगाने के बाद क्लीन करूँगा, ठीक है। तो अभी इसकी बात रही मैंने जो आपको कहा था कि ये लगाना आसान नहीं होता, ठीक है। तो सबसे पहले देख लीजिए इसमें ग्रीस लगा हुआ है पहले से थोड़ा थोड़ा, तो आपको ग्रीस लगाने की कोई ज़रूरत है नहीं। और दूसरा आपको ये रिंग दिख रही होगी छोटी सी, ठीक है। ये इसमें क्या होता है कि अगर आप ऐसे धक्का मार के लगाओगे, इसको ऐसे के धक्का मार के लगा दोगे तो ये क्या हो जाएगा कि ये रिंग बाहर निकल जाएगी और आपको ऑयल निकलना चालू हो जाएगा। उसके लिए आपको क्या करना है, देखिए सिंपली आपको क्या करना है, ठीक है। आपको ये जो रिंग ये आपको ये दिख रहा होगा, ठीक है। पहले इसके ऊपर आपको इसको चढ़ा देना है ऐसे करके और हल्का से इसे घुमा के, देखो बिजली चला गया बरोबर। अब आपको क्या करना है, इसको खाली हल्का हल्का
इसको प्रेस कर देना है, इसको ऐसे गोल घुमाते रहना है और इसको हल्का हल्का प्रेस कर देना है, जिससे ये अंदर चले जाएगा। मैं आपको पूरा लगा के दिखाता हूँ, आपको बताता हूँ। ठीक है, देख लीजिए ये हो गया है। ठीक है, आपको चारों तरफ से बराबर बराबर बिठा देनी है, कहीं से भी ज़्यादा वो नहीं होना चाहिए। ठीक है, और इसके बाद आपको ये पूरा क्लीन करके ये ढक्कन लगा देना है पूरा। ठीक है, ढक्कन लगाने के बाद ये बोल्ट वगैरह लगा देनी, सब साफ़ करके लगाना है। ढक्कन वगैरह लगा के आपको पूरा फिटिंग कर देना है। ठीक है, अब आप उसके बाद देखेंगे तो आपका जो भी साउंड वगैरह था या ऑयल लीकेज के प्रॉब्लम थी वो सब कंप्लीट हो जाएगी। और आप चला के देखेंगे तो आपको कोई नॉइज़ वगैरह भी नहीं आएगी, कि स्लिप नहीं होगा। अभी आपको एक बात का ध्यान रखना है कि इसको हल्का हल्का ये पट्टे को भी साफ़ कर देना थोड़ा बहुत, और ये गंदगी वगैरह मैं साफ़ कर दूँगा, अभी साफ़ करके लगाऊँगा। ठीक है, तो अगर आपका भी ऐसे कुछ प्रॉब्लम हो रही है तो अभी ऐसे अपने प्रॉब्लम को सोल्यूशन कर सकते हैं। और बाकी आज के वीडियो में खाली इतना ही था। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा भी हेल्पफुल लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, ठीक है, और अच्छे से कमेंट कर दें। तब तक के लिए आपसे विदा लेते हैं और अगली वीडियो में आपसे मुलाकात होगी। और कोई भी क्वारी हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। तब तक के लिए जय श्री राम दोस्तों, नमस्कार, बाय।